Hello friends, today we shall start with the video lectures of 11th standard bifocal electronics, chapter 1. Now in these lectures, we shall require to refer to our notes, semiconductor devices and circuits. If you do not have these notes, then you can visit our website and purchase the set of 11th standard bifocal electronics study material. Our website is www.vidyasagar.academy. Now starting with the first chapter, semiconductors and diodes, refer page number 11 of our notes. Now in this chapter we shall study what is a semiconductor, then types of semiconductors, the N type and P type that we shall see later on, how they are manufactured, then what is PN junction diode, how it is formed, how to pass current through it, means we have to see the forward and reverse biasing of the PN junction diode, and then the applications of diodes. Now it is suggested that you must keep these notes with you while watching this video, because every time I will give you certain references on according to the page numbers on each topic. Now in the first topic, what is conductor, insulator and semiconductor, we have to see the differences between these three. As you have already learned that conductor is a type of substance which can carry electric current very easily. The examples can be given as copper, then gold, silver, something like that. You can see in this diagram that the energy gap between valence band and conduction band is almost zero in conductor. So we can say that there is no energy gap, practically there is no energy gap between valence band and conduction band of a conductor. So electrons can travel from valence band to conduction band very easily. On the other hand, if you take semiconductor, remember one thing about semiconductor, that it is always an artificial substance. So in semiconductor, the gap between the valence band and conduction band is small enough. It is of the order of 1.12 electron volt for silicon and 0.75 electron volt for germanium. So it means that some energy is required to jump the electrons from valence band to conduction band in a semiconductor. On the other hand, or on the contrary, we can say in insulator, this forbidden gap or the energy gap is so large, it is of the order of 5 to 10 electron volts, and practically there is no possibility that the electrons will travel from valence band to conduction band at normal situations. Now we have to see one more thing regarding conductor, insulator and semiconductor. If you take one copper wire, then it is very easy to pass current through, electric current through copper wire, because it contains large number of free electrons. On the other hand, plastic, rubber or any type of insulator, it is not practically possible to pass electric current through it, because it contains extremely few free electrons. And the third one is semiconductor. This IC is shown over here. It can carry electric current at quite low enough voltages, so it is known as semiconductor. Now starting with next topic, 1.2, what is intrinsic semiconductor? We have to see and understand the structure and behavior. For that we shall see first the electronic configuration of silicon atom and germanium atom. As you can see, the silicon atom and the germanium atom contains 4 valence electrons in their outermost orbit. But so far as the demand of our syllabus is concerned, we shall particularly concentrate on silicon rather than germanium. So we shall cross germanium and concentrate on silicon. The valence electrons, the 4 valence electrons of silicon atom play a very important role in the behavior of conduction of electric current in semiconductor.
Now coming to topic 1.2, we shall see what is intrinsic semiconductor. If you consider pure silicon at absolute zero temperature, then the pure silicon does not have any free electron available. All the valence electrons of each silicon atom are tightly bonded with the neighboring silicon atom, so there is no free electron available, and therefore this type of structure can be considered as pure or perfect insulator, because if you apply some potential difference across the two ends of such pure silicon crystal, then there will be no current. No current will flow through this type of structure. One more thing you must remember: for silicon, the energy gap is of the order of 1.12 electron volt, and for germanium, it is just 0.75 electron volt. Now, if you consider the same pure silicon structure at room temperature or say higher temperature, now something happens. Now, here you can see in this diagram that there are some red dots and the black dots with arrows shown. The red dots are produced, they are known as holes or positive charges. These are actually the vacancies which are produced because from that place one electron has jumped out into conduction band. This happened because at a room temperature or higher temperature, these electrons, some of these valence electrons absorb surrounding heat energy and they break their covalent bond and jump into conduction band. So in this way we say that there are hole and electrons produced, or we can say that hole electron pairs are produced. Now the number of such pairs depend on the amount of temperature. Greater is the temperature, larger will be such kind of pairs, hole and electron pair. Remember one thing, again I am telling you, it is hole is a positive charge. It is assumed to be a positive charge, and electron is a negative charge. So at a higher temperature, pure silicon will have two types of charges: the holes, positive charges, and the electrons, negative charges. Now these electrons which are produced, which are liberated out from the valence band into conduction band, these electrons can carry electric current. So now we say that the number of electrons, free electrons in pure silicon at higher temperature is greater than insulator but less than conductor. So we call it as semiconductor. But the problem of such type of semiconductor is that the conductivity of this material is dependent on temperature. So in our practical electronic circuits, we never use intrinsic semiconductor. Now we shall see how extrinsic semiconductor is formed. Intrinsic semiconductor means it is produced on its own accord by absorbing the surrounding heat energy, but the extrinsic semiconductor is rather different. Now here, extrinsic semiconductor uses some other elements also along with pure silicon. To produce extrinsic semiconductor, we have to use pure silicon, means we have to add pure silicon and arsenic to produce one type of semiconductor known as N-type semiconductor. And in the same way, if we add silicon and aluminium, then we get another type of semiconductor, the P-type semiconductor. Now the ratio in which these two types of elements are added, it is 10 raised to power 6 is to 1 is the standard ratio. There might be some kind of variations depending on the manufacturer. So for both these N-type and P-type semiconductor, the ratio is 10 raised to power 6 is to 1. So far as our syllabus is concerned, that is important. Now, like the arsenic and aluminium, which are added in pure silicon, there are other elements also which can be used for the manufacturing of semiconductor. According to our syllabus, there are boron, aluminium, gallium, and indium, which can be used here
as trivalent element, which can be added into pure silicon to produce a p-type semiconductor, and the phosphorus, arsenic, antimony and bismuth, which can also be used added into pure silicon to produce the n-type semiconductor. Now, so far as our 11th standard internal college examination is concerned, these names must be remembered by a student, because sometimes they are asked in the examination. So for that, I will suggest you one, actually it is a meaningless terminology like this. If you remember this terminology only, then you will be able to remember or recall the sequence of these elements. AGIB, something can be pronounced as Ajib, and BAAP, not to be pronounced. Now we shall see how P-type semiconductor is formed. For that, we know P-type semiconductor is produced by adding pure silicon and aluminium, tetravalent element silicon and trivalent element aluminium to produce P-type semiconductor. Now this diagram shows one aluminium atom between four silicon atoms, the four neighboring silicon atoms within which one aluminium atom is placed. Now aluminium atom has one problem, that it has got only three valence electrons. So its three valence electrons will produce a tight covalent bonding structure among with the three neighboring silicon atoms, but there will be one hole produced for the silicon atom at the top of this aluminium atom shown in the diagram. So one hole will be produced, which can be treated as a positive charge. So we say that in p-type semiconductor, such large number of aluminium atoms will be there, because we know the ratio in which silicon and aluminium are mixed. It is 10^6:1. So number of such holes, that is positive charges, will be produced. So in p-type semiconductor, remember one thing, that there are majority charges are positive charges, and some minority charges will also be present, because we are considering the structure at room temperature. So there will be some hole electron pairs also present. So a minor number of free electrons will also be available, and in that way p-type semiconductor has majority charge carriers as holes and minority charge carriers as electrons. Now coming to n-type semiconductor, we know it is produced by mixing silicon and arsenic, tetravalent element silicon and pentavalent element arsenic, to produce n-type semiconductor. Now as shown in this diagram, the arsenic atom takes place between four neighboring silicon atoms, and therefore, as we know, the arsenic atom has five valence electrons. So out of those five, four electrons will be tightly bonded with the neighboring silicon atom, and the fifth electron, shown here as free electron, will be a free electron which can carry electric current. So comparing with p-type semiconductor, here in n-type semiconductor we say that the majority charges will be negative charges, that is electrons, and minority charges will be holes, that is positive charges. Remember here also that since we are considering the structure at room temperature, naturally there will be hole electron pairs produced. So in n-type semiconductor, majority charges are electrons and minority charges are holes. Now if you are in 11th standard, then there is one comparison between p-type and n-type semiconductor given on page number 14 of my notes, Semiconductor Devices and Circuits. So it is suggested to prepare this comparison. At least four of these 7 points or 6 points will be necessary to prepare
because they will be definitely asked in your internal college examination of 11th standard. Now we have to see p-n junction, how it is produced. Actually, the p layer and n layer do not have separate use in our electronic circuits. If you take p layer separately and n layer separately and try to pass some current through it, then the current will of course flow, but they do not have specific meaning or specific use in our electronic circuits in separate terms. So it is necessary that these two layers should be joined together to produce different types of combinations, like p-n junction diode, then NPN and PNP transistors, MOSFETs, and like that. So now we shall see how PN junction diode is manufactured. Here the structure of one PN junction diode is shown. On your left hand side there is one P layer, and on the right there is N layer. Now some points must be remembered about this structure. The area and the number of charges present in each layer should be same, or we can say should be identical, practically identical. Their thickness of means the thickness of each layer should also be same, so that the diode which will be produced, the PN junction which will be produced, will be quite balanced. अब यहाँ से कुछ पार्ट मैं हिंदी में बताऊंगा, क्योंकि स्टूडेंट के ऑर्बिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग में ये कम्प्लीटली आना चाहिए, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक शुरू होता है वो अपना पीएन जंक्शन डायोड से शुरू होता है. अब यहाँ पर तुम्हारे राइट हैंड साइड में जो एन लेयर है उसमें यहाँ जंक्शन के पास, मतलब ज्वाइन के पास जहाँ पी और एन लेयर ज्वाइन हुई है, उसे कहते हैं जंक्शन, पीएन जंक्शन. तो एन लेयर में ये जो अर्सेनिक एटम्स है जो बिल्कुल ज्वाइंट के पास में है, और वैसे ही पी लेयर में जो एल्यूमिनियम एटम्स है जो हम यहाँ ऐसे दिखा सकते हैं, तो एन लेयर के अर्सेनिक एटम्स के पास में पांच पांच इलेक्ट्रॉन्स है, जिनमें से चार इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड है और एक पांचवा इलेक्ट्रॉन लूजली बॉन्डेड है अपने पेरेंट एटम के साथ. तो ये पांचवा इलेक्ट्रॉन एल्यूमिनियम एटम को डोनेट होता है, डोनेट किया जाता है, और उससे एल्यूमिनियम एटम पर चार्ज आता है निगेटिव और अर्सेनिक पर चार्ज आता है पॉजिटिव, क्योंकि अर्सेनिक ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज किया है और एल्यूमिनियम ने एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन गेन किया है. अब इससे यहाँ पर इमोबाइल पॉजिटिव और निगेटिव आयन्स प्रोड्यूस होते हैं दोनों तरफ, राइट साइड में पॉजिटिव चार्जेस और लेफ्ट साइड में निगेटिव चार्जेस, और उससे यहाँ पर एक पोटेंशियल बैरियर प्रोड्यूस होती है. सिलिकॉन डायोड में, सिलिकॉन पीएन जंक्शन में, ये पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज है इसका 0.6 वोल्ट टू 0.7 वोल्ट, ये रेंज है उसकी. और इसी तरह से अगर हमने जर्मेनियम मटेरियल यूज करके ऐसा स्ट्रक्चर बनाया तो उसमें 0.3 वोल्ट के आसपास उसका पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज होता है. अब ये जो पोटेंशियल बैरियर है ये डायोड के बिहेवियर को और उसके फॉरवर्ड रिवर्स बायसिंग समझने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है. ये स्ट्रक्चर मैन्युफैक्चर करते वक्त पी लेयर से और एन लेयर से दो टर्मिनल निकाल लिए जाते हैं. तुम्हारे लेफ्ट हैंड साइड में जो टर्मिनल है उसे कहते हैं एनोड, पी लेयर से निकलता है एनोड और एन लेयर से निकलता है कैथोड. एनोड इज इंडिकेटेड बाय ए कैपिटल और स्मॉल ए, एंड कैथोड इज इंडिकेटेड बाय के. अभी जो हमने प्रोसेस देखा जिसमें दो लेयर से एक दूसरे को ज्वाइन करके पीएन जंक्शन डायोड बनाया जाता है वो हमारे सिलेबस के हिसाब से तो ठीक है, लेकिन रियलिटी में, प्रैक्टिकली कंपनीज में जब डायोड बनाए जाते हैं तो इस तरह से वो दो लेयर से एक दूसरे को ज्वाइन नहीं करते. उस रियलिटी में डायोड मैन्युफैक्चर करने के लिए जो प्रोसेस यूज करते हैं उसे कहते हैं एलॉइंग. एलॉइंग प्रोसेस में पहले जनरली एन लेयर पहले मैन्युफैक्चर की जाती है, और उस एन लेयर पर एक इंडियम का स्मॉल डिपोजिशन किया जाता है, और फिर उसे
500 डिग्री टेम्परेचर या उससे भी हाई टेम्परेचर पर हीटअप किया जाता है शॉर्ट टाइम के लिए, और उसके बाद में फिर वहाँ पर पीएन जंक्शन डायोड प्रोड्यूस होता है। इसके बारे में कुछ वीडियोस मैंने उसका कलेक्शन बनाकर रखा है मेरे यूट्यूब के प्रोफाइल पर, वो तुम देख सकते हो। उसकी लिंक हमारे वेबसाइट पर अवेलेबल है, www.vidyasagar.academy। अब यहाँ लेफ्ट साइड में टॉप में जो सिंबल दिखाया है वो डायोड का सिंबल है। हमने उसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखा, लेकिन अभी हम इसके बाद में सर्किट डायग्राम में ये सिंबल यूज करेंगे। ये सिंबल बहुत ही मीनिंगफुल है। यहाँ पर लेफ्ट साइड में एनोड है और राइट साइड में कैथोड है। ये जो सिंबल में यहाँ ट्रायंगल दिखाया है ये एक्चुअली एरो हेड के जैसा है, और ये एरो हेड हमको इंडिकेट कर रहा है कि करंट की डायरेक्शन डायोड में एग्जैक्टली क्या होगी। डायोड की सबसे इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि वो यूनिडायरेक्शनल करंट डिवाइस है। जब भी उसमें नॉर्मल कंडीशंस में करंट फ्लो होता है, दैट करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम एनोड टू कैथोड, प्रोवाइडेड ऑफ कोर्स एनोड इज पॉजिटिव एंड कैथोड इज कनेक्टेड टू निगेटिव। अगर हमने कैथोड को पॉजिटिव किया और एनोड को निगेटिव किया तो नॉर्मल कंडीशंस में डायोड में करंट फ्लो नहीं होता, इसीलिए डायोड को कहते हैं यूनिडायरेक्शनल करंट डिवाइस। अब डायोड के कुछ यहाँ पर पिक्चर्स दिखाए हैं। यहाँ सिंबल के राइट हैंड साइड में जो सेंटर में ब्लैक कलर के डायोड्स है वो सिलिकॉन डायोड है। अपने इंडिया में ये डायोड मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेल कंपनी में ये मैन्युफैक्चर होते हैं। और उसके बाद में राइट हैंड साइड में जो टॉप में दिया हुआ डायोड है वो एक हाई करंट सिलिकॉन डायोड है। यहाँ सेंटर में नीचे जो डायोड है वो जनरली टीवी में, पुराने टाइप के टीवी में यूज़ किया जाता था, दैट इज़ उसका कोड नंबर है TV20। ये डायोड हाई वोल्टेज डायोड है। तुम्हारे लेफ्ट हैंड साइड में नीचे जो डायोड दिखाया है उसे कहते हैं SMD डायोड, सरफेस माउंटिंग डिवाइस डायोड। बहुत ही छोटा सा डायोड होता है ये, और ये जनरली मोबाइल के छोटे छोटे सर्किट्स में और आईपॉड वगैरह के छोटे सर्किट्स में इसे यूज़ किया जाता है, MP3 प्लेयर्स वगैरह अलग अलग टाइप के सर्किट्स में। राइट हैंड साइड में नीचे यहाँ पर जो एक और डायोड दिखाया है राइट हैंड बॉटम कॉर्नर में, वो डायोड है कैट विस्कर डायोड। ये डायोड OA79, OA85 ये नंबर के डायोड्स होते हैं, और ये डायोड रेडियो फ्रीक्वेंसी रेक्टिफिकेशन के लिए, हाई फ्रीक्वेंसी रेक्टिफिकेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं। उसके ऊपर जो डायोड है बीच में दिखाया हुआ, दैट इज़ जनरली ए झेनर डायोड। उसके बारे में हम लोग 12th स्टैंडर्ड में ज़्यादा स्टडी करेंगे ही, अभी हमको सिर्फ ये देखना है कि अब डायोड का हम एप्लीकेशन देखेंगे जिसमें हमको डायोड को किस तरह से फॉरवर्ड और रिवर्स बायस करते आता है। अब यहाँ पर फिर से हमको डायोड का इंटरनल स्ट्रक्चर लेकर फॉरवर्ड बायसिंग प्रोसेस देखना है। पहले बायसिंग मतलब ख्याल में रखो कि बायसिंग इज अ काइंड ऑफ प्रोसेस इन विच वी पास इलेक्ट्रिक करंट थ्रू द सेमीकंडक्टर डिवाइस। यहाँ पर हमने एनोड को बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट किया है और कैथोड को निगेटिव से कनेक्ट किया है। राइट हैंड साइड की डायग्राम देखो, और एनोड और बैटरी के बीच में हमने यहाँ पर सीरीज में एक मिली एमीटर कनेक्ट किया है। इसमें नोट करो कि मिली एमीटर का पॉजिटिव टर्मिनल मतलब रेड टर्मिनल बैटरी के पॉजिटिव को कनेक्टेड है। अब जब तक बैटरी का वोल्टेज डायोड के पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज से कम है, तब तक एन लेयर के इलेक्ट्रॉन्स पी लेयर में जंक्शन क्रॉस करके नहीं जा सकते। उसका रीजन ये कि जंक्शन के पास में पी लेयर में जो निगेटिव आयंस का बेल्ट है, जो हमने पिछले टॉपिक में देखा था, ये निगेटिव आयंस का बेल्ट एन लेयर के इलेक्ट्रॉन्स को पी लेयर में आने नहीं देता, उनको रिपेल करता है। एन लेयर के इलेक्ट्रॉन्स के पास में इतनी एनर्जी नहीं होती कि वो ये निगेटिव आयंस के बेल्ट का जो रिपल्सिव फोर्स है उसको ओवरकम करके
पी लेयर में आ सके। इसलिए डायोड में जब भी बैटरी वोल्टेज पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज से कम है तब डायोड में कोई भी करंट एक्टिविटी नहीं होती। लेकिन जब हम बैटरी वोल्टेज को 0.6 वोल्ट या 0.7 वोल्ट या उससे थोड़ा ज़्यादा इंक्रीज करते हैं तब एन लेयर के इलेक्ट्रॉन्स बैटरी के निगेटिव पोल से रिपेल होते हैं। अब उनके पास में सफिशियंट रिपल्सिव फोर्स है जो निगेटिव आयंस के बेल्ट को, जंक्शन के पास में जो निगेटिव आयंस का बेल्ट है उसके रिपल्सिव फोर्स को ओवरकम करके वो जंक्शन क्रॉस करके पी लेयर में आते हैं। अब पी लेयर में आने के बाद में उनमें से कुछ इलेक्ट्रॉन्स होल ऑक्यूपाई करते हैं, लेकिन होल ऑक्यूपाई करने के बाद में वो इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पर ही रेस्ट नहीं करते। ऐसे भी हो सकता है कि वो इलेक्ट्रॉन्स वहाँ से एक्सट्रैक्ट हो, नया इलेक्ट्रॉन फिर उस होल की जगह ले ले। तो इस तरह से एन लेयर के इलेक्ट्रॉन्स पी लेयर में आते हैं और फिर वहाँ से बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। मिली एमिटर के थ्रू पास होके वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पर आते हैं और वहाँ से फिर वो निगेटिव टर्मिनल पर आने के बाद एन लेयर में वापस जाते हैं। तो इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो शुरू होता है और इसलिए हम कहते हैं कि ये पूरे सर्किट में जो कन्वेंशनल करंट फ्लो हो रहा है वो बैटरी के पॉजिटिव से मिली एमिटर के थ्रू एनोड में जा रहा है, वहाँ से कैथोड के थ्रू बैटरी के निगेटिव टर्मिनल पर वापस आ रहा है। तो ये पूरे सर्किट में दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। पहली बात कि जब भी बैटरी वोल्टेज पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज से कम है तो डायोड में कोई करंट फ्लो नहीं होता, प्रैक्टिकली कोई करंट फ्लो नहीं होता। ये कंडीशन में हम कहते हैं कि डायोड कट ऑफ रीजन में है, लेफ्ट साइड में जो मिली एमीटर है वो कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं देगा, प्रैक्टिकली देयर विल बी नो डिफ्लेक्शन। बैटरी वोल्टेज जब पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज के इक्वल है या उससे स्लाइटली ज़्यादा है तो डायोड में करंट फ्लो होना शुरू होगा। अब थोड़ा सा बैटरी वोल्टेज अगर हमने इंक्रीज किया तो डायोड में फ्लो होने वाला करंट प्रोपोर्शनली इंक्रीज होगा। नोट दिस पॉइंट, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मतलब अभी ऐसी कंडीशन है कि बैटरी का वोल्टेज हमने स्लाइटली इंक्रीज किया तो भी डायोड में फ्लो होने वाला करंट उसको प्रोपोर्शनल रिस्पांस देगा और प्रोपोर्शनली इंक्रीज होगा। तो ये जो एरिया है जिसमें बैटरी वोल्टेज हम स्लाइटली इंक्रीज करते हैं और करंट इंक्रीज होता है प्रोपोर्शनली, इसे कहते हैं एक्टिव रीजन ऑफ द डायोड। अगर हमने बैटरी वोल्टेज और थोड़ा इंक्रीज किया तो अब एक सिचुएशन ऐसी आती है कि जब एन लेयर के सब इलेक्ट्रॉन्स करंट कैरी करना शुरू करते हैं, पी लेयर में माइग्रेट होते हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उनका फ्लो चालू हो जाता है। अब ऐसे कंडीशन में एन लेयर के सभी इलेक्ट्रॉन्स जब करंट कैरी करने में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो अब और कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन अवेलेबल नहीं है, इसलिए बैटरी वोल्टेज और ज़्यादा इंक्रीज करने के बाद करंट इंक्रीज नहीं होता। ये जो कंडीशन है इसे कहते हैं सैचुरेशन ऑफ द डायोड। इस तरह से फॉरवर्ड बायसिंग में डायोड तीन रीजन में ऑपरेट होता है, कट ऑफ रीजन, एक्टिव रीजन एंड सैचुरेशन रीजन। अब रिवर्स बायसिंग प्रोसेस में डायोड का कैथोड पॉजिटिव को कनेक्ट किया जाता है और एनोड बैटरी के निगेटिव को कनेक्ट किया जाता है। एनोड में जो भी करंट फ्लो होगा उसे नोट करने के लिए एक सेंसिटिव मीटर, सेंसिटिव करंट मीटर, माइक्रो एमीटर कनेक्ट किया जाता है। अब यहाँ पे भी नोट करो कि माइक्रो एमीटर का जो पॉजिटिव है वो अभी एनोड को कनेक्टेड है, मतलब एनोड डायोड और कैथोड के थ्रू बैटरी के पॉजिटिव को वो कनेक्ट हो जाएगा। दिस कनेक्शन इज इम्पॉर्टेंट। अब इसमें बैटरी के पॉजिटिव पोल की तरफ राइट साइड की जो एन लेयर है उसके सभी इलेक्ट्रॉन्स अट्रैक्ट होते हैं और थेरोटिकली जंक्शन की विड्थ इंक्रीज होती है और उससे डायोड में प्रैक्टिकली करंट फ्लो नहीं होता। फिर भी पी लेयर में और एन लेयर में जो माइनॉरिटी चार्जेस है, पी लेयर में कुछ
माइनॉरिटी में इलेक्ट्रॉन्स है और इन लेयर में कुछ होल्स है, तो इनसे एक स्मॉल करंट फ्लो होना शुरू होता है और वो करंट माइक्रो एमिटर पर हम नोट कर सकते हैं। तो रिवर्स बायसिंग में नॉर्मल कंडीशन में अगर बैटरी वोल्टेज हमने बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं किया तो प्रैक्टिकली डायोड में करंट फ्लो नहीं होता। ये जो दोनों सर्किट्स है, ये दोनों सर्किट्स सिंबॉलिकली यहाँ पर दिए हैं। लेफ्ट साइड में जो सर्किट है वो फॉरवर्ड बायसिंग का सर्किट है, उसमें ऊपर एक स्विच का सिंबल दिखाया है, डायोड एक्स लाइक क्लोज्ड स्विच वेन एवर द एनोड ऑफ द डायोड इज कनेक्टेड टू पॉजिटिव एंड कैथोड इज कनेक्टेड टू निगेटिव एंड इफ द बैटरी वोल्टेज इज ऑफकोर्स ग्रेटर देन पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज ऑफ द डायोड देन द डायोड विल एक्ट लाइक क्लोज्ड स्विच सो द करंट विल फ्लो थ्रू द सर्किट एंड इन द राइट हैंड फिगर इट इज शोन दैट द कैथोड इज कनेक्टेड टू पॉजिटिव एनोड इज कनेक्टेड टू निगेटिव थ्रू माइक्रो एमिटर इन दैट केस द सिम्बॉल ऑफ द स्विच सो शोज दैट इट इज ओपन स्विच इट एक्ट्स लाइक एन ओपन स्विच बिकॉज देयर इज नो करंट प्रैक्टिकली इफ यू निग्लेक्ट द माइनॉरिटी चार्ज कैरियर करंट। अब डायोड का जो फॉरवर्ड और रिवर्स बायसिंग में बिहेवियर है उसका ग्राफ, कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ अभी हम देखेंगे। इसमें पहले फर्स्ट क्वाड्रेंट देखो। फर्स्ट क्वाड्रेंट में तीन रीजन कंसिडर किए जाते हैं। पहला है कट ऑफ रीजन, उसके बाद एक्टिव रीजन और उसके बाद सैचुरेशन रीजन। कट ऑफ रीजन इस तरह से दिखाया जाता है, 0 से VF तक। VF मतलब डायोड का फॉरवर्ड वोल्टेज है, जिस वोल्टेज पर डायोड में जस्ट करंट फ्लो होना शुरू होता है। मतलब बैटरी का वोल्टेज और पोटेंशियल बैरियर वोल्टेज जब इक्वल होंगे तब डायोड में करंट फ्लो होना शुरू होगा, वह कट ऑफ रीजन है। उसके बाद यह एक्टिव रीजन है, जहां पर डायोड में फ्लो होने वाला करंट बैटरी के वोल्टेज पर डिपेंड करेगा। जैसे हम बैटरी वोल्टेज इंक्रीज करेंगे वैसे प्रोपोर्शनली डायोड में फ्लो होने वाला करंट इंक्रीज होगा। फिर सैचुरेशन रीजन है, ये रीजन में डायोड में एन लेयर में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सभी इलेक्ट्रॉन्स करंट कैरी कर रहे हैं। अब एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स वहां पर अवेलेबल नहीं है, इसलिए डायोड में फ्लो होने वाला करंट सैचुरेट होगा, कांस्टेंट होगा। इसी तरह से फोर्थ क्वाड्रेंट में, सॉरी थर्ड क्वाड्रेंट में, यहाँ पर और एक ग्राफ है, वो रिवर्स बायसिंग का ग्राफ है। फर्स्ट क्वाड्रेंट का फॉरवर्ड बायसिंग का है। यहाँ पर ये जो रीजन प्रोड्यूस होगा इसे कहते हैं रिवर्स ब्लॉकिंग रीजन, जिसमें डायोड में फ्लो होने वाला करंट प्रैक्टिकली 0 रहेगा, थेरोटिकली थोड़ा सा करंट फ्लो होगा ड्यू टू माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स। लेकिन अगर हमने बैटरी वोल्टेज रिवर्स डायरेक्शन में इंक्रीज किया, बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया, तो डायोड इतने हाई वोल्टेज को विथस्टैंड नहीं कर सकता और इसलिए कुछ पर्टिकुलर वोल्टेज पॉइंट पर वो डायोड ब्रेकडाउन होता है और ब्रेकडाउन होने के बाद में उसमें हाई करंट फ्लो होगा। इसे कहते हैं ब्रेकडाउन रीजन ऑफ द डायोड। हमने जो अब तक फॉरवर्ड और रिवर्स बायसिंग प्रोसेस देखा पीएन जंक्शन डायोड का, तो उसका एक्सपेरिमेंट भी तुमको 11th स्टैंडर्ड के रूटीन प्रैक्टिकल्स में अपने कॉलेज में एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। वो एक्सपेरिमेंट का सेटअप यहाँ पर दिखाया है। इसमें विद्यासागर एकेडमी में जो पीएन जंक्शन डायोड के एक्सपेरिमेंट्स लिए जाते हैं उसकी किट यहाँ पर दिखाई है। दो साइड में 2 मीटर्स कनेक्ट किए हुए हैं, एक करंट मीटर है और एक वोल्ट मीटर है। वोल्ट मीटर डायोड के पैरेलल में कनेक्ट किया है और करंट मीटर डायोड के सीरीज में कनेक्ट किया है। लेफ्ट साइड का करंट मीटर है, राइट साइड का वोल्ट मीटर है। तो इससे भी हमको, हमने अभी जो ग्राफ देखा वो ग्राफ प्लॉट करने में हमको सभी टाइप के रीडिंग्स यहाँ पर मिल सकते हैं।
अब हमको देखना है कि डायोड को टेस्ट कैसे किया जाता है। ये तुम्हारे प्रैक्टिकल से रिलेटेड टॉपिक है और थियरी से भी रिलेटेड टॉपिक है। नोट्स में पेज नंबर 16 पर 1.8 ये जो टॉपिक दिया है उसमें दो प्रोसीजर दी है, प्रोसीजर फॉर फाइंडिंग आउट एनोड एंड कैथोड एंड प्रोसीजर फॉर चेकिंग द डायोड फॉर फॉल्टी और ओके कंडीशन। तो ये दोनों टाइप की प्रोसीजर्स, दोनों टाइप के एक्सपेरिमेंट्स तुमको 11th स्टैंडर्ड के कॉलेज रूटीन एक्सपेरिमेंट्स में करने चाहिए, किए जाते हैं। इसमें एक डिजिटल मल्टीमीटर या एनालॉग मल्टीमीटर का यूज करके हम डायोड को दो तरह से टेस्ट कर सकते हैं, डायोड का एनोड और कैथोड फाइंड आउट कर सकते हैं, और दूसरे प्रोसीजर में हम डायोड को ये चेक कर सकते हैं कि वो फॉल्टी है या ओके कंडीशन में है। तो दोनों के दोनों कंडीशंस, दोनों प्रोसीजर के लिए डायोड को इस तरह से मीटर की जो दो प्रोब है रेड और ब्लैक उसको कनेक्ट किया जाता है अल्टरनेटली, और उसकी पूरी मेथडोलॉजी पेज नंबर 16 पर दी है, वो पढ़ो मतलब तुम्हारे पूरा टॉपिक समझ में आएगा। ये टॉपिक को ठीक से समझने के लिए नीचे दिया हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ख्याल में रखो, डायोड इज ए यूनिडायरेक्शनल करंट डिवाइस, इसलिए डायोड में एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो होना चाहिए। अगर एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है उसका मतलब डायोड ओके कंडीशन में है, बाकी किसी भी कंडीशन में अगर डायोड ऑपरेट हो रहा है उसका मतलब डायोड फॉल्टी है। अब डायोड के एप्लीकेशन हमको देखना है, एलिमेंट्स ऑफ डीसी पावर सप्लाई। ये टॉपिक एक्चुअली 12th स्टैंडर्ड के पावर सप्लाई नाम के चैप्टर में फिर से रिपीट होता है, इसलिए ये टॉपिक को ठीक से समझ लो। किसी भी डीसी पावर सप्लाई में जो जनरल पर्पज यूज किया जाता है उसमें ये डायग्राम में दिखाए हुए जो ब्लॉक्स है वो यूज किए जाते हैं। लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे, वहां पर 230 वोल्ट का एसी इनपुट दिया है, एसी मेंस वोल्टेज अप्लाई किया है। पहला ब्लॉक है ट्रांसफार्मर, इसमें दो टाइप के ट्रांसफार्मर, दो में से कोई तो भी एक टाइप का ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर और स्टेप अप ट्रांसफार्मर। हमारे सिलेबस के हिसाब से हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करते हैं। आगे लिखा है रिड्यूस्ड एसी वोल्टेज, मतलब 230 वोल्ट एसी वोल्टेज इनपुट में दिया, आउटपुट वोल्टेज अभी हमको रिड्यूस्ड मिला है। अब ये जो एसी वोल्टेज है इसको रेक्टिफाई किया जाता है यूजिंग डायोड सर्किट्स। फिर हमको रेक्टिफायर का जो आउटपुट मिलेगा दैट विल बी इम्प्योर डीसी वोल्टेज, देन दैट इम्प्योर डीसी वोल्टेज मस्ट बी फिल्टर्ड आउट सो दैट इट विल बिकम प्योर डीसी वोल्टेज विच विल बी यूजफुल टू एनी टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सर्किट। तो इसके लिए आगे एक फिल्टर यूज किया जाता है, फिल्टर सर्किट, जिससे हमको आउटपुट में प्योर डीसी वोल्टेज मिलेगा। अब ये जो प्योर डीसी वोल्टेज है ये प्योर तो है लेकिन कांस्टेंट नहीं होता, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में जो मेंस एसी वोल्टेज कनेक्ट किया है 230 वोल्ट, वो वोल्टेज कभी भी कांस्टेंट नहीं होता, इसलिए वो वोल्टेज अगर चेंज हुआ तो उससे प्योर डीसी वोल्टेज भी चेंज होगा, प्रोपोर्शनल चेंजेस आएंगे उसमें, इसलिए आगे एक और ब्लॉक कनेक्ट किया जाता है, इट इज नोन एज रेगुलेटर सर्किट। रेगुलेटर सर्किट में झेनर डायोड यूज किया जाता है जो हमको 12th स्टैंडर्ड में स्टडी करना है। रेगुलेटर सर्किट के आउटपुट में हमको जो वोल्टेज मिलेगा दैट विल बी कांस्टेंट इररिस्पेक्टिव ऑफ द चेंजेस टेकिंग प्लेस इन एसी मेंस वोल्टेज 230 वोल्ट एसी। अब डीसी पावर सप्लाई का जो हमने ब्लॉक डायग्राम देखा उसमें जो पहला ब्लॉक है ट्रांसफार्मर, उसमें दो में से कोई तो भी एक टाइप का ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है। यहां पर लेफ्ट साइड में स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर दिखाया है। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर ऐसा ट्रांसफार्मर है जिसके प्राइमरी के नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होते हैं और सेकेंडरी के नंबर ऑफ टर्न्स कम होते हैं। प्राइमरी मतलब तुम्हारे लेफ्ट हैंड साइड की कॉइल, सेकेंडरी मतलब तुम्हारे राइट हैंड साइड की कॉइल। इनपुट अप्लाई किया जाता है एसी वोल्टेज, इनपुट में दिया जाता है प्राइमरी कॉइल के अक्रॉस, और हमको एसी वोल्टेज ही मिलेगा सेकेंडरी के अक्रॉस आउटपुट में। तो एसी इनपुट वोल्टेज ज्यादा रहेगा, आउटपुट वोल्टेज कम रहेगा,
such transformer is called step down transformer. और एग्जैक्टली अपोजिट कंडीशन होगी स्टेप अप ट्रांसफार्मर में. इनपुट दिया है प्राइमरी को जिसके नंबर ऑफ टर्न्स कम है, आउटपुट लिया है सेकेंडरी से जिसके नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा है. तो इनपुट कम दे रहे हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर में, लेकिन आउटपुट हमको ज्यादा मिल रहा है. ये जो ट्रांसफार्मर डिवाइस है इट इज बेस्ड ऑन लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. ट्रांसफार्मर के बाद हम एक ब्रीफ आइडिया लेंगे कि एसी वोल्टेज जनरेशन कैसे होता है. हमारे घर पर जो डोमेस्टिक पावर सप्लाई एसी पावर सप्लाई अवेलेबल है इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की तरफ से, जनरेटर की तरफ से जो हमको सप्लाई किया जाता है, उसमें जनरेटर रोटेट होता है कॉन्स्टेंटली और उससे हमको एसी वोल्टेज मिलता है. वो एसी वोल्टेज का ग्राफ यहाँ पर राइट हैंड साइड में दिखाया है. जनरेटर का रोटेशन और एसी वोल्टेज का ग्राफ, इनका रिलेशन बीच में एक सर्कल ड्रॉ किया हुआ है वहां पर दिखाया है. और लेफ्ट हैंड साइड में जनरेटर का एक मॉडल दिखाया है. जनरेटर में अगर हम मैग्नेट्स कंसिडर करते हैं, एक्चुअली रूटीन जनरेटर में मैग्नेट्स नहीं होते, उसके लिए अलग सेटअप यूज किया जाता है. लेकिन लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बेसिक पॉइंट से अगर देखा जाए तो अगर हमने दो पावरफुल मैग्नेट लिए और वो दो मैग्नेट के बीच में हमने एक रोटेटिंग कॉइल 360 डिग्री में कॉन्स्टेंटली रोटेट की, तो हमको जो एसी वोल्टेज मिलेगा पॉइंट ए और बी जो उसके कॉइल के दो एंड पॉइंट्स है उसके अक्रॉस जो एसी वोल्टेज मिलेगा उसका ग्राफ एग्जैक्टली ए बी सी डी ई एफ जी एच ऐसा राइट हैंड साइड में जो ग्राफ में दिखाया है वैसे मिलेगा. इसमें पॉइंट ए पर हमको वोल्टेज जीरो मिलेगा. उसका मतलब पॉइंट ए ये ऐसा पॉइंट है जब मैग्नेटिक लाइंस और कॉइल दोनों पैरेलल है. पॉइंट सी पर हमको मैक्सिमम पॉजिटिव वोल्टेज मिल रहा है जिसे कहेंगे हम पॉजिटिव पीक. उस वक्त मैग्नेटिक लाइंस और कॉइल ये दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर है. पॉइंट ई पर फिर से मैग्नेटिक लाइंस और कॉइल पैरेलल हो गए हैं. जी पॉइंट पर फिर से मैग्नेटिक लाइंस और कॉइल परपेंडिकुलर है, लेकिन अब कॉइल का ओरिएंटेशन अपोजिट है इसलिए हमको निगेटिव वोल्टेज मिलेगा. और फिर से पॉइंट ए पर जब कॉइल वापस आएगी मतलब 360 डिग्री में रोटेशन होगा उस वक्त हमको फिर से पॉइंट ए मिलेगा जहां पर ये एसी वोल्टेज की एक साइकिल कंप्लीट होगी. ऐसी अगर वो कॉइल एक सेकंड में 50 टाइम्स रोटेट हो रही है तो हमको जो एसी वोल्टेज मिलेगा पॉइंट ए और बी के अक्रॉस उस एसी वोल्टेज की फ्रीक्वेंसी होगी 50 हर्ट्ज. ये टॉपिक को हमारे 11th स्टैंडर्ड के बायफोकल इलेक्ट्रॉनिक्स नोट्स बेसिक इलेक्ट्रिसिटी में एक्सप्लेन किया हुआ है. अब डायोड के एप्लीकेशन में हमारे सिलेबस में तीन टॉपिक दिए हैं, हाफ वेव रेक्टिफायर, फुल वेव रेक्टिफायर और ब्रिज रेक्टिफायर. उसमें से पहला सर्किट देखेंगे हम. लेफ्ट हैंड साइड में सर्किट दिया है, राइट हैंड साइड में उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दिया है. यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड के डायग्राम में एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज किया है. उसके सेकेंडरी के दो पॉइंट है ए और बी. उसके अक्रॉस एक डायोड कनेक्ट किया है D1 और आगे एक लोड रेजिस्टर कनेक्ट किया है RL. तो इसमें पॉइंट ए और बी के अक्रॉस जो एसी वोल्टेज आएगा वो राइट हैंड साइड के ऊपर के ग्राफ में दिखाया है. एसी वोल्टेज की जब पॉजिटिव हाफ साइकिल चालू है तब पॉइंट ए पॉजिटिव होगा, पॉइंट बी निगेटिव होगा. तो डायोड में करंट फ्लो होगा क्योंकि डायोड का एनोड अभी पॉजिटिव है और कैथोड लोड रेजिस्टर के थ्रू निगेटिव है, इसलिए डायोड में करंट फ्लो होगा. और डायोड के करंट का जो पाथ है दैट विल स्टार्ट फ्रॉम पॉइंट ए, इट विल फ्लो थ्रू D1, देन इट विल फ्लो इनटू RL एंड देन इट विल रीच एट पॉइंट बी. तो हमको एसी वोल्टेज के पॉजिटिव हाफ साइकिल में पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगी लोड रेजिस्टर के अक्रॉस और निगेटिव हाफ साइकिल एसी वोल्टेज की निगेटिव हाफ साइकिल कट हो जाएगी क्योंकि उस वक्त पॉइंट बी पॉजिटिव होगा, पॉइंट ए निगेटिव होगा. अब डायोड में करंट फ्लो नहीं हो सकता क्योंकि कैथोड टू एनोड करंट फ्लो नहीं होता. डायोड के ऊपर एक स्विच का सिंबल भी दिखाया है, उसमें
क्लोज्ड स्विच दिखाया है, तो जब भी डायोड का एनोड पॉजिटिव है कैथोड निगेटिव है तभी डायोड में करंट फ्लो होगा, और जब कैथोड पॉजिटिव है एनोड निगेटिव है तब डायोड में करंट फ्लो नहीं होगा, इसलिए हमको पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगी आउटपुट में और निगेटिव हाफ साइकिल कट हो जाएगी। इसलिए ये सर्किट को कहते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर, क्योंकि एसी वोल्टेज के सिर्फ हाफ साइकिल को ये सर्किट रेक्टिफाई करता है, एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट करता है। विद्यासागर एकेडमी में इसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप लिया जाता है, उसका यहाँ पर एक फोटो दिखाया है। तुम्हारे लेफ्ट हैंड साइड में करंट मीटर है जिसमें डायोड में फ्लो होने वाला करंट नोट किया जाता है, और राइट हैंड साइड में लोड रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्ट मीटर कनेक्ट किया है। ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के बाद में अभी जो हमने ग्राफ देखा उसी तरह से ग्राफ हम प्लॉट कर सकते हैं, उसके सिस्टमैटिक रीडिंग्स लेने के बाद में हमको सेम ग्राफ मिलता है। अब इसके बाद फुल वेव रेक्टिफायर का सर्किट है। इस सर्किट में जो ट्रांसफार्मर यूज किया है वो स्पेशल टाइप का ट्रांसफार्मर है, इसे कहते हैं सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर। सेकेंडरी के तीन पॉइंट्स है, ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी के तीन पॉइंट्स है ए सी और बी। पॉइंट ए और बी को दो डायोड कनेक्ट किए हैं D1 और D2। दोनों डायोड के कैथोड एक दूसरे को ज्वाइन किए हैं और उनको लोड रेजिस्टर को कनेक्ट किया है। लोड रेजिस्टर का लोअर पॉइंट पॉइंट सी को कनेक्ट किया हुआ है। इस तरह से सर्किट का वर्किंग अब हम देखेंगे। एसी वोल्टेज की जब पॉजिटिव हाफ साइकिल चालू है तब इमेजिन करते हैं हम कि पॉइंट ए पॉजिटिव है और बी निगेटिव है विथ रिस्पेक्ट टू सी, क्योंकि सी सेंटर टैप पॉइंट है इसलिए सी पॉइंट पर हमेशा वोल्टेज जीरो रहेगा। तो पॉइंट ए पॉजिटिव है पॉइंट बी निगेटिव है, डायोड D1 का एनोड पॉजिटिव होगा D2 का एनोड निगेटिव होगा, सो D1 विल बी फॉरवर्ड बायस्ड D2 विल बी रिवर्स बायस्ड। तो करंट फ्लो होगा पूरे सर्किट में, पॉइंट ए से करंट निकलेगा इट विल फ्लो इनटू D1 देन थ्रू RL देन टुवर्ड्स पॉइंट सी एंड देन द सर्किट विल बी कंप्लीटेड। तो हमको पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगी राइट हैंड साइड में लोअर ग्राफ में दिखाया है। फिर निगेटिव हाफ साइकिल में पॉइंट बी पॉजिटिव होगा पॉइंट ए निगेटिव होगा विथ रिस्पेक्ट टू सी, अगेन सी विल बी ऑलवेज एट जीरो पोटेंशियल। अब डायोड D2 का एनोड पॉजिटिव है और D1 का एनोड निगेटिव है इसलिए D2 फॉरवर्ड बायस होगा D1 रिवर्स बायस होगा, और डायोड में सर्किट में जो करंट फ्लो होगा दैट विल स्टार्ट फ्रॉम पॉइंट बी D2 RL सी एंड इन दैट वे द सर्किट विल बी कंप्लीट। इसको और ज़्यादा क्लियरली इस दो डायग्राम में दिखाया हुआ है, ये दोनों डायग्राम तुम्हारे नोट्स में इंक्लूड की है। लेफ्ट हैंड साइड की डायग्राम देखो, उसमें पॉइंट ए पॉजिटिव है बी निगेटिव है तो D1 फॉरवर्ड बायस होगा और करंट का पाथ दिखाया है, उस वक्त D2 ओपन स्विच के जैसा बिहेव करेगा और D1 क्लोज स्विच के जैसा। राइट हैंड साइड में जो डायग्राम है उसमें निगेटिव हाफ साइकिल दिखाई है, उसमें पॉइंट ए निगेटिव है पॉइंट बी पॉजिटिव है, डायोड D2 क्लोज स्विच के जैसा बिहेव करेगा और D1 ओपन स्विच के जैसा बिहेव करेगा। डायोड में जो करंट फ्लो हो रहा है उसका पाथ भी यहां पर दिखाया है। ये सर्किट पर भी तुमको प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट करने चाहिए अपने कॉलेज में, उसका सेटअप हमारे विद्यासागर एकेडमी में जिस सेटअप पर फुल वेव रेक्टिफायर के एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं वो सेटअप यहां पर दिखाया है। इसमें लेफ्ट हैंड साइड में करंट मीटर है जो डायोड में फ्लो होने वाला करंट एक्चुअली लोड रेजिस्टर में फ्लो होने वाला करंट नोट करेगा, और राइट हैंड साइड में जो मीटर है वो वोल्ट मीटर है, उसे लोड रेजिस्टर के पैरेलल में कनेक्ट किया है और वहां पर हमको आउटपुट वोल्टेज मेजर करते आएगा। अब इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक वर्किंग ऑफ ब्रिज रेक्टिफायर। लेफ्ट हैंड साइड में ब्रिज रेक्टिफायर का सर्किट दिखाया है, इसमें चार डायोड यूज किए हैं D1 D2 D3 D4।
चारों डायोड को डायमंड शेप में एक दूसरे से कनेक्ट किया है। ऑब्जर्व करो, D1 और D4 का एनोड कैथोड ज्वाइन किया है, D2 और D3 का एनोड कैथोड ज्वाइन किया है, D1 D2 के कैथोड ज्वाइन किए हैं और D3 D4 के एनोड ज्वाइन किए हैं। अब इसमें भी जब एसी वोल्टेज अप्लाई किया जाएगा तब करंट की डायरेक्शन क्या होगी पॉजिटिव हाफ साइकिल में और निगेटिव हाफ साइकिल में, उसको नेक्स्ट डायग्राम्स में बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है। लेफ्ट हैंड साइड की डायग्राम देखो, इसमें सेकेंडरी पर जब एसी वोल्टेज अवेलेबल है उसकी जब पॉजिटिव हाफ साइकिल चालू है उस वक्त पॉइंट ए पॉजिटिव होगा, पॉइंट बी निगेटिव होगा, तो करंट फ्लो होगा पॉइंट ए से D1 में जाएगा वो करंट, फिर RL में, फिर D3 पर आएगा, D3 में से पास होके पॉइंट बी पर फ्लो होगा, इसलिए हमको पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगी। तो पॉजिटिव हाफ साइकिल में D1 और D3 कंडक्ट होंगे, दे विल एक्ट लाइक क्लोज स्विचेस, और D2 D4 ऑफ रहेंगे, दे विल एक्ट लाइक ओपन स्विचेस। अपोजिट केस होगी राइट हैंड साइड के डायग्राम में, जब एसी वोल्टेज की निगेटिव हाफ साइकिल चालू है पॉइंट बी पॉजिटिव होगा, पॉइंट ए निगेटिव होगा। अब D2 और D4 क्लोज स्विच के जैसा बिहेव करेंगे और D1 और D3 ओपन स्विच के जैसा बिहेव करेंगे, इसलिए करंट स्टार्ट होगा पॉइंट बी से, इट विल फ्लो इनटू D2, देन थ्रू RL, देन थ्रू D4 एंड देन इट विल रीच पॉइंट ए। सो इन दैट वे both positive and negative half cycles will be rectified by sharing that AC voltage cycle by two diodes at one time. इसका भी सेटअप ब्रिज रेक्टिफायर का सेटअप यहाँ पर एक फोटो में दिखाया है। ये सेटअप में भी लेफ्ट हैंड साइड में करंट मीटर है, राइट हैंड साइड में वोल्ट मीटर है। इसके रीडिंग्स लेने के बाद में, नंबर ऑफ रीडिंग्स लेने के बाद में हमको सेम ग्राफ प्लॉट करते आता है, जिससे हमको आइडिया आएगी कि एसी वोल्टेज ब्रिज रेक्टिफायर के थ्रू कैसे रेक्टिफाई होता है। वी रिकमेंड पर्टिकुलरली टू द स्टूडेंट्स टू परफॉर्म ऑल दीज एक्सपेरिमेंट्स इन योर रूटीन प्रैक्टिकल्स इन योर कॉलेज, बिकॉज दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द बिहेवियर and working of diode and its applications. Now, after discussing all these topics, it is expected that to read the comparison of three rectifier circuits given on page number 21 of the notes, because these comparisons are definitely asked in the internal college examination of 11th standard. So you must prepare these comparison points. At least 3 to 4 comparison points must be well prepared. We suggest you further that you must solve the numerical problems, most likely question sets given at the end of this chapter. You can refer our 11th standard bifocal electronics solved unsolved problem booklet also for your study. If this material is not available with you, then you can purchase that material from our website www.vidyasagar.academy. Thank you friends. While studying, if you have any difficulty, don't hesitate to contact me through our website at following link www.vidyasagar.academy/contact. Thank you.